कई बार बढ़ती उम्र के साथ तो कई बार कम उम्र में ही हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं। तो ऐसे में जोड़ों से कट कट की आवाज़ आनी स्वाभाविक है। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने बात की थी, अगर आपके जोड़े कमज़ोर है तो या जोड़ों में दर्द है तो उससे कैसे छुटकारा पाए। आज हम बात करेंगे, अगर आपकी हड्डियों से आवाज़ आती है तो डेफिनेटली आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो रही हैं। तो ऐसे में आप कैसे इससे बच सकते हैं और कैसे निजात दिला सकते हैं कुछ घरेलू उपायों के द्वारा। अगर आपकी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आ रही हो तो आपको इसे गंभीरता से लेना होगा, क्योंकि यह हड्डियों से जुड़ी गंभीर बीमारी का लक्षण है। जोड़ों से आने वाली इस प्रकार की आवाज़ को मेडिकल साइंस में क्रेपिटस कहा जाता है। ऐसी आवाज़ आने के पीछे के कारण जोड़ों में मौजूद द्रव में यानी कि तरल पदार्थ जो होते हैं उसके हवा के छोटे बुलबुलों का फूटना है, और वो बुलबुले नाइट्रोजन होते हैं। कई बार जोड़ों के बाहर मौजूद मांसपेशियों में के टेंडन या लिगामेंट्स की रगड़ से भी आवाज़ सुनाई देती है। अगर आप भी ऐसी किसी समस्या से परेशान हैं तो चलिए हम बताते हैं आपको इसके कुछ घरेलू उपाय। पहला, मेथी का दाना। रात को आधा चम्मच मेथी के दाने पानी में भिगो दें और सुबह मेथी दानों को चबा चबा कर खाएं। इसके बाद उसका पानी पी लें। अगर आप रोज़ाना ऐसा करते हैं तो ये आपको बहुत ही फ़ायदा देगा। हड्डियों के बीच एयर बबल्स की समस्या ख़त्म हो जाएगी और आवाज़ आना भी बंद हो जाएगा। दोस्तों, यही उपाय यानी कि मेथी के दाने भिगो के रखने से, इस तरह से खाने से शुगर में भी आपको बहुत ही लाभ मिलता है। दूसरा, दूध पिए। हड्डियों से आवाज़ आने का मतलब लुब्रिकेंट की कमी भी हो सकती है। ज़्यादातर ऐसा तभी होता है। उम्र बढ़ने के साथ साथ यह समस्या बढ़ने लगती है। इसमें दर्द भी रहने लगता है। इसके पीछे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी भी हो सकती है। कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए दूध पिए। ऐसा करने से दर्द भी दूर होगा। और अगर आपकी उम्र कम है यानी कि उम्र के कारण ऐसा नहीं हो रहा हो तो आप इसमें चूने का उपयोग भी कर सकते हैं। जी हाँ, एक चावल के दाने के बराबर चूना सुबह आपके एक गिलास पानी के साथ या थोड़े से पानी के साथ आप रोज़ाना ले सकते हैं। पर याद रखें, चूना की मात्रा ज़्यादा ना हो, बल्कि ये चावल के दाने के बराबर ही हो, क्योंकि अगर ज़्यादा चूना लिया जाए और आपके शरीर में इसे पचा नहीं पाए तो ये पथरी की समस्या को उत्पन्न कर सकता है। पर ऐसा तभी करें जब आपकी उम्र सही हो यानी कि कम हो, ना कि ज़्यादा हो, वरना आपका पाचन तंत्र इसे पचा नहीं पाएगा और यह पथरी को जन्म दे देगा। तीसरा, गुड़ और चना। भुने चुने चने में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ गुड़ का भी सेवन शरीर के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने हुए चने जरूर खाएं। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी और कट कट की आवाज़ आना भी बंद हो जाएगी। साथ ही दोस्तों, अगर आप सांस की किसी समस्या से जूझ रहे हैं, चाहे एलर्जी हो, अस्थमा हो, ब्रोंकाइटिस हो या कोई भी हो, तो ऐसे में भी आपको भुने चना खाना बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। जी हाँ, भुने चने के बहुत ही फ़ायदे हैं, इस बारे में हम कभी और बात करेंगे। पर हड्डियों से अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो ज़रूर आप इसे खाएं। ऑस्टियोआर्थराइटिस का हो सकता है संकेत। जोड़ों से आवाज़ आना ऑस्टियोआर्थराइटिस का संकेत है। यह एक प्रकार का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरों पर लचीले ऊतकों की संख्या कम हो जाती है। घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज भी धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं। इस तरह की आवाज़ आने के साथ दर्द नहीं होता, लेकिन यह स्थिति बेहद गंभीर मानी जाती है। कई बार अगर आप बैठे बैठे उठते हैं या उठ के बैठते हैं तब भी इस तरह से हड्डियों से आवाज़ आती है, जो कि काफ़ी गंभीर समस्या की ओर इशारा करता है। दोस्तों, इससे पहले के कई वीडियो में मैंने ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में बात की है, उससे बचने के उपाय और अगर हो जाए तो उसे ठीक करने के उपाय के बारे में भी बात की है। अगर आप मेरे वीडियो में पहली बार आए हैं या चैनल में पहली बार आए हैं तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलूँगा नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुभकामनाएं। खुश रहें, स्वस्थ रहें।